याद है इनकी सरकार लाल टेन प्रदेश बनाकर रख दिया था इन्होंने मध्य प्रदेश को। हमारे बच्चे रात को पढ़ नहीं पाते थे, खेत में सिंचाई तक नहीं हो पाती थी, बिजली थी कहाँ। तो शिवराय ने आकर प्रदेश को रोशन कर दिया, पूरे प्रदेश का जीवन अंधकार में धकेल कर गए थे ये लोग। तो माफ करो महाराज, हमारा नेता तो शिवराज। विकास का साथ दे, भाजपा को वोट दे। याद है इनकी सरकार। अरे जब होनहार बच्चे लोन और एडमिशन के लिए तरस रहे थे, तब ये अपने बच्चों को विदेश भेजकर इतरा रहे थे। ये तो शिवराज था जिसने आकर इन मेधावी बच्चों का हाथ थामा। अब हमारी तरक्की देखी नहीं जाती इनसे। माफ करो महाराज, हमारा नेता तो शिवराज। विकास का साथ दे, भाजपा को वोट दे। आप देख रहे हैं दखल न्यूज। मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने रीवा में अपनी चुनावी सभा का आयोजन किया, जिसमें काफी संख्या में युवा वर्ग शामिल रहा। मंत्री जी ने सभा में कांग्रेस पर कई वार किए, साथ ही भारतीय जनता पार्टी की उपलब्धियां भी गिनाई। मंत्री राजेंद्र शुक्ला ने सभा में भारतीय जनता पार्टी की उपलब्धियां बताते हुए कहा कि हमारी पार्टी विकास करने वाली पार्टी है। हम जनता के वोटों को सिर्फ प्राप्त नहीं करते, बल्कि उनके वोटों का सम्मान भी करना जानते हैं। कांग्रेस ने तो सिर्फ रीवा को पिछड़ा एवं गर्त में धकेलने का कार्य किया है। अभी तो रीवा में विकास का ट्रेलर सामने आया है, फिल्म तो बाकी है। रीवा में दिल्ली मुंबई हवाई जहाज भी उड़ाएंगे, जिनमें सिर्फ अमीर ही नहीं बल्कि हवाई चप्पल पहनने वाला व्यक्ति भी सफर करेगा। उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस ने प्रत्याशी भी ऐसा खड़ा कर दिया है, एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। आप देख रहे हैं दखल न्यूज। जिंदाबाद जिंदाबाद। याद है इनकी सरकार। अरे गाड़ी चलाना तो दूर, पैदल चलने लायक रास्ते तक नहीं छोड़े थे इन्होंने। वो तो जब शिवराज आया तब कहीं जाकर गली मोहल्ले और गांव शहरों में सड़कें दिखने लगी। अरे ऊंचे महलों में रहने वालों, तुम क्या जानो गरीब की तकलीफ को। माफ करो महाराज, हमारा नेता तो शिवराज। विकास का साथ दे, भाजपा को वोट दे। जरूर दीजिएगा। याद है इनकी सरकार। ये लोग जब दिल्ली जाकर एक परिवार की सेवा में व्यस्त थे ना, तब शिवराज था जो केंद्र सरकार से प्रदेश के लिए फंड ला रहा था। अपने आकाओं की सेवा से फुर्सत मिलती तो ये देख पाते ना हमारी और प्रदेश की जरूरतों को। माफ करो महाराज, हमारा नेता तो शिवराज। विकास का साथ दे, भाजपा को वोट दें।